दोस्तों नमस्कार। आज इस वीडियो में जिस टैबलेट के बारे में अपन जानेंगे उसका नाम है डाइकोल्ड प्लस। ये डाइकोल्ड प्लस टैबलेट लीफोर्ड हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाती है। यह डाइकोल्ड प्लस टैबलेट 10 टैबलेट की स्ट्रिप में आती है। देखिए अभी 10 टैबलेट की स्ट्रिप में आती है। ये 10 टैबलेट की स्ट्रिप में आती है और इस 10 टैबलेट की स्ट्रिप का रेट 60 रुपये है, यानी करीब 6 रुपये की एक है। आज अपन इस वीडियो में जानेंगे कि डाइकोल्ड प्लस टैबलेट किस काम आती है और इसमें कौन कौन से कंटेंट मिले हुए हैं। तो आइए देखते हैं इस टैबलेट के बारे में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में। दोस्तों ये डाइकोल्ड प्लस टैबलेट में एसिक्लोफेनिक 100 mg और पैरासीटामोल 325 mg, फेनाइलफेरानामीन हाइड्रोक्लोराइड इसकी मात्रा मात्र 5 mg और सिट्रेजिन की मात्रा 10 mg, इसके अलावा कैफीन 25 mg से मिली हुई यह टैबलेट है। इस टैबलेट को किस किन चीज़ों में लेते हैं आइए अब इसके बारे में अपन जानते हैं। दोस्तों ये डाइकोल्ड प्लस टैबलेट सर्दी, जुखाम, बुखार आना, हाथ पैर में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना, खांसी आना और सिर दर्द होना, इस तरीके की चीज़ों में ये बहुत अच्छा काम करती है। और इस टैबलेट की जो डोजेज है वह है 1 टैबलेट सुबह, 1 टैबलेट शाम। और इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट अब हम इसके आगे जानते हैं। आइए अब जानते हैं इस टैबलेट के क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। दोस्तों इस टैबलेट से कभी कभी नींद जैसा आलसीपन आना, हाथ पैर में चकत्ते आना, वोमिट की इच्छा होना, सिर दर्द होना, पेट में दर्द होना, गैस बनना जैसी किसी किसी को नुकसान होता है। ऐसा होने पे तत्काल इस टैबलेट को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर को तुरंत बताएं। दोस्तों मेरे इस चैनल में मैं इसी तरीके के वीडियो हमेशा लाता रहता हूं। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करें और लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।